नमस्ते, प्रणाम। आप देख सकते हैं जनता की आवाज़। जो बड़हरिया में पहले 2 दिन पहले आदेश दिया गया था सभी दुकानदारों से कि आप लोग दुकान हटा लीजिए, क्योंकि यहाँ पे रोज का कार्यक्रम जो हो चलने वाला है, तो इन्होंने नहीं सुना। इसके बावजूद भी यहाँ का बड़हरिया का सीओ साहब ने वीडियो साहब के मौजूदगी में, प्रशासन के मौजूदगी में रहने के बावजूद ये बोतल चलाने का, बुलडोज़र चलाने का काम किया जा रहा है। तो आप लाइव टेलीकास्ट में देख ही सकते हैं कि यहाँ पे बड़हरिया का जो सीन है लाइव टेलीकास्ट में हम दिखा रहे हैं। और कोशिश करेंगे कि आप लोग भी सतर्क हो जाइए, यानी कि कहीं भी घर द्वार और मकान बनाते हैं तो रोड के पास, रोड के छोड़ कर अपने ज़मीन में बनाएं, सरकारी ज़मीन में ना बनाएं। क्योंकि बिहार में जो है नया सरकार लागू हो चुका है और जो कि जोगी मॉडल में आपको दिखाया जाएगा और पूरा बिहार का वर्ल्ड मॉडल बनाया जाएगा। तो आप लोग भी सतर्क हो जाइए। तो बुलडोज़र देखिए कि लाइव टेलीकास्ट में बुलडोज़र कैसे चल रहा है और चलाते वक्त कैसे काम किया जा रहा है कि प्रशासन ऑल आउट मोड पर पूरा तरीक़ा से अपने हो गया है। आप लोग लाइव में जुड़िए और लाइव का ढेर सारा आनंद उठाइए और फेसबुक लाइव में आपका स्वागत रहा है। तो हम भी, आप लोग भी कहीं भी घर या मकान बनाते हैं तो देखिए किसी भी कानून का पालन कीजिए, कानून का उल्लंघन नहीं कीजिए। क्योंकि पहले का सरकार नहीं है, सरकार अपने मुंड में आ गई कि अपने गवर्नमेंट का जो ज़मीन है उनको पकड़ा जाएगा। आप फेसबुक लाइव में देख ही सकते हैं कि जोगी मॉडल में बिहार को पूरा मॉडलिंग बिहार बनाया जाएगा। आप लोग भी कानून का पालन करें, कानून का बातों का उल्लंघन ना करें, क्योंकि सरकार अपनी मोड में आ चुकी है। आप लोग आदेश का पालन नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि स्थानीय और मानिए हमारे वहाँ के प्रशासन के द्वारा आप लोग दुकानों के ऊपर बुलडोज़र चलाया जाने का काम किया जाएगा। क्योंकि आप लोग रोड का ज़मीन जो है अपने पास कब्जा कर रखे हैं। तो आप लोग भी घर या मकान बनाते हैं तो सतर्क हो जाइए। लाइव में जुड़िए, फेसबुक लाइव में आपका स्वागत है। और यही बताना चाहेंगे कि देखिए कहीं भी आप मकान बनाने से पहले सरकार से निर्णय लेना चाहिए, फैसला लेना चाहिए। कि आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पर किस तरह जो बड़हरिया का वीडियो साहब, सीओ साहब, उनके मौजूदगी में बुलडोज़र चलाने का काम किया जाएगा। आप लोग भी लाइव टेलीकास्ट में स्वागत है।